इलाकों में जाकर ऑपरेशन भी किए जा रहे हैं। खिदमत फाउंडेशन की मेडिकल टीम ऑर्थोपेडिक सर्जन, फिजिशियंस, गायनाकोलॉजिस्ट, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ पर मुश्तमिल है। हक परस्ती का सफर जनाब अल्ताफ हुसैन ने तन्हा शुरू किया था, मगर आज उनके कारकुनों की तादाद लाखों में है। मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और कारवां